क्या आपने कभी देखा है आइसक्रीम का पेड़? गर्मी के दिन सारे तोते ठंडे बर्फ के पानी में नहा रहे थे। नहाते नहाते सबको भूख लगी, तो सब तोते बड़े तोते के पास गए। बड़ा तोता बोला, ठहरो, मैं लाता हूं। उसने जमीन में बीज बोया, पानी डाला और कुछ ही पल में आइसक्रीम का पेड़ उगाया। हजारों आइसक्रीम देखकर सब तोते खुश हो गए। तोता अपनी पीठ पर आइसक्रीम बांधकर लाया, सबने खाया और मजे किए, लेकिन आखिर में बड़ा तोता उदास हो गया क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।